आज मैं तुम्हें एक नहीं, दो नहीं, 10 साउंड इफेक्ट दूंगा जिसे पसंद है मैं भी अपने वीडियो में यूज़ करता हूँ। बड़े बड़े यूट्यूबर भी यूज करते हैं बिना किसी कॉपीराइट इफेक्ट के। और ये वीडियो इस चैनल के मोस्ट डिमांडिंग टॉपिक है। इसी बात में वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। लो एंजॉय करो।